सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। एंड आज बहुत दिनों बाद ब्लॉग डाल रहा है क्योंकि आज हम फिर से आ चुके हैं जंगल, और जंगल में काफ़ी पतझड़ हो चुकी है। और आज हम फिर से आए हमारी बकरियाँ लेके। ये देख लो, आप लोग देख सकते हो बकरी जंगल में जा रही हैं हमारी अंदर चरने के लिए। और पतझड़ का मौसम शुरू हो चुका है गाइस जंगल में। तो आप लोग ऐसे इंटरेस्टिंग और मज़ेदार ब्लॉग देखने के लिए आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो गाइस। थैंक यू।